दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि चिड़िया अपना घोंसला कैसे बनाती है? तो इस वीडियो में आप देख पाएंगे कि चिड़िया अपना घोंसला कैसे और कितने दिन में बनाती है। चिड़िया को इस जगह 2 दिन हो गए हैं और इसने अपना काम भी चालू कर दिया है। कई दिन की लगातार मेहनत के बाद इसका घोंसला बनकर तैयार हो जाएगा। चिड़िया अपना घोंसला बनाने में बहुत ही मेहनत कर रही है और उसे यहाँ आए लगभग 10 दिन हो गए हैं और यह उतनी ही लगन से अपने काम में लगी हुई है। अब चिड़िया को यहाँ आए 20 दिन हो गए हैं और चिड़िया ने अपना आधा घोंसला तैयार कर लिया है। लगातार मेहनत के बाद आज पूरे 30 दिन हो गए हैं। आगे देखते हैं कि इसे और कितने दिन लगते हैं घोंसला तैयार करने में। और आज इसका 45वां दिन है और इस चिड़िया का पूरा घोंसला तैयार हो चुका है, जिसमें 46 दिन लग गए। चिड़िया ने इस घोंसले में अंडे भी दिए हैं। दोस्तों, इस चिड़िया की इतनी मेहनत के लिए 1 लाइक तो बनता है।